Good evening and welcome to Gunshot. Today we are going to talk about panic stations in China. And to talk about panic stations in China, I have with me my old friend and good friend, General Rajiv Narayanan. Hi Rajiv, welcome back. Hi, sir. Gunshot. Nice long time. Again, sir. Yeah. Yes. Been a while, but yes, I would add to what you say. That हम पाकिस्तान के बारे में तो बात करते रहते, ये हो रहा है, वो हो रहा है. We should keep our eyes focused to the north also, because it has a geo-economic fallout, a geo-economic fallout which could affect us. Yeah, which is the most important part. Pakistan falling apart doesn't have a geo-economic fallout. It is NFA, riffraff. NFA. ये इसका है, उसकी तैयारी हमको करनी चाहिए. Yeah. All right. Now, what? Let me put the thing in context. We just, you know, half an hour back, I finished overview about what's happening between Israel and Iran. I explained to everyone. I told them, look, join in. We're going to start with General Rajiv Narayanan. And this is probably the more important thing than that. Okay. Why do we need to go into China in a big manner? Let me put the major issues and then we'll get into the whole story. One, without any doubt, this Iran, Israel, Hezbollah, Houthi, Hamas has taken a new turn today in the past 48 hours. And this tensions will continue. It's not going to be going away. All those fancy things which people spoke of, cricks and pricks and, you know, all that nonsense, Shia Sunni patch up and Iran Saudi patch up, all have gone. It's all khatam. Okay, that's the thing. So China is actually going to be the loser of the Middle East story. It's trying to claw its way in. That's that part. Internally, the PLA is where it is. Some news of submarine sinking and they you know, going with the ICBM and all that, many issues which I've discussed last week. What's the significance of that launch? Their economy is on steroids now. Okay, they've gone, they had to resort finally to a stimulus which is on, put them on steroids. Now, but we'll discuss that also. Demography. One way down. Property, one way down. 80 million houses vacant. It's not a joke. Okay? It's not a joke at all by any stretch of imagination. A lot of problems. Yet, amongst all, despite all this, it is showing faces in, you know, South China Sea. Still doing air violations on Taiwan Strait. Acting tough with us. You know, till about 4 or 5 years back or 2 years, 3 years back, we were talking of China as a threat, as a nation which is rising. Today, we have to start thinking of China as a threat as it has peaked and it is declining. The declining threat to me is more important than the rising threat. This, when a nation rises, it has a confidence of rise. When a nation declines, it's an unsure nation and an unstable nation as it declines. And that nation is more prone to go to war than otherwise. And that is why, you know, talking of panic in China is important. And that's why General Narayanan and I had a discussion. It's not as if, you know, out of the blue, we're going to show you some slides and talk about it. We've had discussions as to what we need to present to you. It's a well thought out plan. Before we start the presentation, I'd like your comment on what I've said, Rajiv, and then we'll start that. I would only say, sir, you're being overconfident to say that the stimulus is putting their economy on steroids. I would say it is putting their economy on drips. IV drip therapy. Okay. The reason being, they have no solution. There, yeah. I'll explain in the slides also. Yeah, yeah, we'll talk about that, yeah.
there are no solutions. They haven't got the solution. And media hype is one thing, but I'll explain certain things which is going to be very damaging what they have done. So that is where the second point I put, is the spiraling slide controllable with a question mark? The slide has literally spiraled out of control. And why? So we go to the next ones. Yeah, so I will just touch on economy, the unemployment spiral, reverse migration, which is very dangerous, that from urban to rural they're going, and of course the demographic decline. And I call the PLA a bumbling PLA. It is one step forward, two step back. They fire a missile. We don't know what it was. Some say it is DF-41 or some other of DF-31 or 21. But then he does that. First time ever in 80 years, firing it into close to the South Pacific area, they claim. No proof as yet. Nobody has confirmed. And then you have the sinking of the latest nuclear submarine. That's why I say one step forward, two step back. Now you don't know whether it was the superstructure, whether it was a nuclear sub. If it was a nuclear sub, what the hell was it doing in Yangtze River? Yeah. And not only that, you know, this is not the first instance of a sub going down. This is probably sinking. The third instance where the sub is going down. This is supposed to have happened sometime in March. And they're not confirming if the nuclear fuel was also there. If it was there, just imagine what would happen to Yangtze now. That is most dangerous. They're playing with people's life. How many millions of people live along the Yangtze? And if that has happened, what has happened? And of course, we'll talk of internal fissures, this Gang of Four, which I've spoken about, and the restive population. Can we go next, sir? Yeah. Now, this is most important. Why it is panic? Economics is supposed to be discussed only in the third plan, which was delayed from October last year to July, August this year. And we know what happened to Xi Jinping there, and he disappeared. And the report which came out was same will continue. What happened within 2 months that you have a Politburo meeting to discuss economy? This Politburo October meeting is essentially to finalize what bills are to be signed by the NPC in March. Period. This is a political meeting that, okay, we are getting that NPC, which is the equivalent of parliament, which are bills and acts to be placed there, which they will rubber stamp. And you went into this economy, which is, and you never discussed anything, what bills you're going to place in the NPC. So I wonder when that is going to happen. And you went against what Xi Jinping had said. Now, they've given a stimulus, they claim, by cutting the rates and more fluidity. But they've not taken one major thing into mind, which is called the NIM for banks. That is the net interest margin. What is net interest margin? In layman's language, main aapko samjhata. मेरे पास अकाउंट में पैसा है, मुझे कुछ इंटरेस्ट बैंक ने मेरे को देना है, वो एक इंटरेस्ट हो गया जो बैंक ने मेरे को देना, और लोग बैंक से लोन लेते हैं तो वो एक इंटरेस्ट बैंक को देते हैं, इसका गैप डिवाइडेड बाय टोटल बैंक के एसेट्स कितने हैं, विच विल गिव यू अ परसेंटेज में कैलकुलेट किया जाता है, एंड दैट टेल्स यू द इंटरेस्ट मार्जिन. Normally, your interest margin would be about 2.8 and above is supposed to be healthy for a bank. Itna cut kiya hai, itne NPS hai inke banks mein, their banks are working at barely around 1.4 to 1.5, and one of their biggest banks, Agriculture Bank, is in the negative. Do you realize the long-term impact of NIM on banks? As it is, the banks are crashing. 1.5 mein kya karega bank? Kisko loan de sakta? Paise hi nahi hai matlab. And this will lead to bankruptcy of the banks. Already reports aa rahe hain ki agar maine paas bank mein 1 lakh rupaye hain, at any given pure mahine mein
3,000 yuan से ज्यादा मैं निकाल नहीं सकता, 3,000 yuan निकालने के लिए भी मुझे पूरा डॉक्यूमेंटेशन बैंक को देना है कि ये पैसे आए कहां से। यानी दिस इज अमेजिंग। रियलिटी सेक्टर का तो हमें पता ही है, कोई रिस्पाइट है ही नहीं। लेट मी होल्ड यू वन मिनट, लेट मी हाईलाइट व्हाट दिस एनआईएम, यू नो, आई मीन जस्ट थिंक, बैंक्स आर वर्किंग ऑन वेफर थिन मार्जिंस and some on negative margins, like you said, the Agricultural Bank of China. And these banks are the ones who have to give the stimulus. Is this stimulus actually viable? Will this stimulus sink the banks? That's the question I thought probably... अगर मैं 3% मेरे को देना है, मेरे पास मैंने अपना पैसा रखा हुआ है, तो मुझे 3% उसने देना है। लोन लेता हूं, 4% ही बोल रहे हो आप, 1% का गैप है, 4.5% पे लोन ले रहे हो। मैंने अकाउंट भी नहीं रखा है, मैंने एफडीज भी डाले हैं, उसके भी इंटरेस्ट आप दे रहे हो। जो रिकरिंग डिपॉजिट करते हैं उसके भी इंटरेस्ट दे रहे हो आप। अब उसी के एवज में आप बोल रहे हो कि बैंक से कि भाई आप स्टेट बॉन्ड्स और प्रोविंशियल बैंक्स को बोल रहे हो आप प्रोविंशियल बॉन्ड्स निकालो, उसके इंटरेस्ट मार्जिन कहां से देगा जब है ही नहीं बचा कुछ इंटरेस्ट मार्जिन। जब लोगों को भी पता है तो खरीदेगा कौन? अभी जो स्टिमुलस दिया है, एक्स्ट्रा युआन प्रिंट करके डाल दिया है उसने, बिकॉज युआन इज, यानी कई लोग कहते हैं कि युआन विल रिप्लेस द डॉलर, आई एम सॉरी, पूरे दुनिया में जो उन रिजर्व बैंक फेडरल बैंक इक्विवेलेंट है, कोई युआन में ट्रेड करता नहीं है, क्योंकि युआन इज नॉट ओपन, द वैल्यू ऑफ युआन इज नॉट गिवन बाय ओपन मार्केट, वैल्यू ऑफ युआन इज डिक्टेटेड बाय चाइनीज गवर्नमेंट, तो उसका आपको ट्रेड में मिलेगा नहीं। जैसे मैं 2018 में गया था तो वहां पे डॉलर को युआन में कन्वर्ट करके यूज किया था, तो 4,000-5,000 युआन मेरे पास बच गए थे। यहां आया, कोई बैंक हाथ लगाने को तैयार नहीं है, कहते कोई भी इंटरनेशनल रेट इसका नहीं है फिक्स, तो हम ले नहीं सकते, आई हैड टू गो टू अ प्राइवेट प्लेयर आउटसाइड टू कन्वर्ट दोस युआन इनटू रुपीस टू डिपॉजिट इन माय अकाउंट। ये हालत है युआन की, और लोग कहते हैं भाई साहब युआन विल रिप्लेस द डॉलर, जब भरोसा ही नहीं है किसी को युआन के ऊपर। इसने एक्स्ट्रा युआन प्रिंट कर दिया, कब तक चलेगा? रियल्टी सेक्टर का तो कोई रिस्पाइट ही नहीं हो रहा है, लाइक यू मेंशन्ड 80 मिलियन खाली पड़े हैं। ये 80 मिलियन जो बन चुके हैं खाली पड़े हैं, जो खाली खाली खड़े हुए हैं टावर्स जिसका बना नहीं है, वो अलग है, उसका हिसाब ही नहीं है। दूसरा जो चेंज किया अभी ये स्टिमुलस वो रोक रहा था, दूसरा जो चेंज किया है कि इंटरनल कंजम्पशन चाहिए क्योंकि एक्सपोर्ट खत्म हो रहे हैं, बट इंटरनल कंजम्पशन के लिए लोगों के पास तो पैसा होना चाहिए, पैसा है ही नहीं। एक बड़ी पते की बात इसके रिपोर्ट में निकली है, जहां पे इस पॉलिट ब्यूरो मीटिंग में डिस्कस हुआ और उन्होंने प्रोविंसेस को कहा है कि प्राइवेट प्लेयर्स को किडनैप करना बंद करिए। जब खोजा तो पता लगा कि ये प्राइवेट प्लेयर्स को, जो प्राइवेट कंपनीज वगैरह है, उनके मालिक को किडनैप करके रैंसम लेके छोड़ रहे हैं। इस लेवल पर 80s 90s में ये इट वॉज वेरी कॉमन इन बिहार। इसके ऊपर एक पिक्चर भी बनी थी बहुत अच्छा, जिसने देखा नहीं है देखना, फंस गए रे ओबामा, बहुत तगड़ा पिक्चर बना है। उसका यही था कि आप लोगों को किडनैप कर रहे हो और उससे पैसे ले रहे हो और अपनी पार्टी चला रहे हो। ये तो पार्टी क्या, ये तो प्रोविंस चलाने के लिए, क्योंकि प्रोविंस का मैक्सिमम पैसा होता था फ्रॉम रियल्टी सेक्टर। कैसे? और कहीं से तो पैसा था नहीं, जमीन का मालिक देश है, नोबडी इज द ओनर ऑफ लैंड इन चाइना, आपको लीज में मिलता है, आपने लीज में दे दिया, रियल्टी वाला ने बना दिया, 10 साल का लीज था, 10 साल के बाद उसको दोबारा आपके पास आना पड़ेगा लीज लेने के लिए, तो वो पैसे आते थे। अब रियल्टी सेक्टर में तो पैसा ही नहीं बचा, अब वही हो गई ना बात, नंगा नहाएगा क्या, निचोड़ेगा क्या, तो अब वो निचोड़ेगा क्या, लीज लीज के पैसे ही छोड़ो, उसको तो जीने के पैसे नहीं है। अब पैसे नहीं है तो नाउ दे आर रिसोर्टिंग टू दिस।
जो पहले करते थे फाइनेंशियल व्हीकल्स, जिसको बोलते थे लोकल गवर्नमेंट फाइनेंशियल व्हीकल्स, बॉन्ड्स लगाते, वो क्रैश हो गए। अब उसका नाम बदल के अब आप बोल रहे हो प्रोविंशियल बॉन्ड बना दो, इट्स टू बी कॉल्ड लोकल गवर्नमेंट फाइनेंशियल व्हीकल्स। सेम था जो तब पिटा था, अब बॉन्ड्स बोल के क्या मिलेगा आपको? जब बैंक के पास पैसे ही नहीं है इंटरेस्ट देने के लिए, तो देन व्हाट आर यू गोइंग टू डू? चलो धक्का मार के जोर पकड़ के आप बोल भी दोगे कि ठीक है आप खरीदो, जब इंटरेस्ट देने की बारी आएगी तो बैंक कहां से देगा इंटरेस्ट? कहीं से नहीं देगा। अब जब वो मैच्योर हो गया तो मैच्योरिटी के लिए मैं बॉन्ड बेचना चाहूंगा तो कौन खरीदेगा? Have they thought about that? I think there are a lot of things they have not thought of, and That's why that heading, can it be controlled? Controlled. The spiral. I think. Slide. I mean, to be very honest, I think there's a problem in the leadership. I think they're looking at 2-3 different things from 2-3 different angles. As a result, the whole story is completely uncontrolled. Because Xi Jinping has a viewpoint and the rest of the people seem to have a different viewpoint. And so they're not able to undo it. Leading economist ek tha, usne uske against likh diya, wo to gayab hi ho gaya. Wo to gayab ho gaya, yeah. Aping or something like that. I remember that. Wo to gayab hi ho gaya. Yehi halat hai sir. Okay, shall we go next? हाँ सर। तो अब यही वो थे बजूका टू बूस्ट इकोनॉमी। अब why I like this बजूका भाई, बात जब बजूका फायर करते हो ना बैक ब्लास्ट होता है। अरे बैक ब्लास्ट हो रहा है। बैक ब्लास्ट का सोचा ही नहीं आपने। मॉर्गेज का रेट कट, इसका रेट कट, मतलब नेट इंटरेस्ट मार्जिन के बारे में सोचा ही नहीं है। अच्छा जो बिक रहा था, अब आपने क्या बोल दिया है, ईवी उनके मेकर्स है एसेंशियली, इट इज टू बीवाईडी, वही बाहर गया हुआ है कि भारत और टर्की में इन्वेस्ट मत करो। अच्छा टर्की तो चलो दूसरी बात है, उसकी इकोनॉमी इन शैम्बल्स भाई साहब। भारत इज द ओनली मार्केट दैट यू हैव, यूरोप और सबकी मार्केट तो बंद हो गई आपके लिए, यूएस एंड यूरोप की। अब यहां आप इन्वेस्ट नहीं करोगे तो भारत ने तो बोल दिया ऑलरेडी बीवाईडी को, आपको बनाना है तो इट हैज टू बी इंडियन, रन बाय इंडियंस, आरएनडी इन इंडिया, इन्वेस्ट इन इंडिया, मेक फॉर इंडिया एंड सेल आउट, इट विल नॉट बी मेड इन चाइना कमिंग हियर। अब वो आप बोल रहे हो, मना कर रहे हो तो उसकी भी दुकान बंद कर रहे हो। अब आप देख लो जो यूएस में उसको लॉसेस आ रहे हैं, सबसे बड़ा झटका iPhone 16 इज इंडिया, चाइना में नहीं है। अब 16 ऑनवर्ड सारा इंडिया में बन के लॉन्च होने वाला है। या सो आई हैव अ क्वेश्चन ऑन बीवाईडी। हाँ यार, अभी तो यू नो दैट फैक्ट्री वोंट बी सेट अप हियर, दैट्स वेरी क्लियर। Because India wants a factory to be set up here and China doesn't want it to be happen. So BYD will not set up a factory here. What will happen to all those fools who bought BYDs in India? वो तो मरेंगे तो 5-7 साल तो चल जाएंगे। Because the way I look at it, the way they are treating Elon Musk out there, it's just a matter of time before he lands up in India and sets up shop here. India, yeah. He has to. He's got no choice. He has got no choice left, sir. Yeah. Because he was being what the US and the West are doing to BYD, he was doing to Elon Musk to boost Elon up Musk. BYD. अब BYD कहीं सेल नहीं हो रही, इंडिया की एक मार्केट है वहां सेल नहीं है, आईफोन वहां से निकल के आ गया है, आईफोन अब यहां से हो रहा है। सो दैट इज वाई आई से दीज आर knee-jerk reactions, what they are doing to their economic collapse. They're not looking at long term कि हमने क्या क्या करना है to bite the bullet, to change tack, वो नहीं कर पा रहे। और okay. Basic point ये है सर, हिंदी में जो कहावत है, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। आपने तो जिस खाने में थाली में खाते थे उसी में छेद कर दिया, आपका एक्सपोर्ट यूएस और वेस्ट के साथ था, उसी को आंख दिखाने लग गए, और नाउ यू आर पेइंग द पेनल्टी फॉर इट।
Now, how do you regain the trust? The only way is to boot out Xi Jinping. The whole hierarchical structure has to change and somebody has to come. Will the rest of the world trust even the CPC? I have my doubts. तो जब तक वो स्ट्रक्चर वहां का चेंज नहीं होता, भरोसा दोबारा लाना बड़ा मुश्किल. और BRI का तो जो उसका खासम खास कंबोडिया है, उससे ही छोड़ के चले गए, पैसे नहीं है. सीपेक के हालात, दैट कैनाल इज इन अ प्रॉब्लम, यू नो, कैनाल वो तो छोड़ के चले गए सर, पैसे नहीं है. एवरीवेयर दे हैव गॉन बैक दैट दे हैव नो मनी, व्हिच टेल्स यू the major problem that they have. And BRI, they had put it with so much of fanfare. 2018 apne constitution mein lagaya tha, March 2018, that is the vehicle for the economic growth of China. So BRI collapse ho gaya, so that tells you a panic station aa raha hai. It is like a swimmer having a or man in water having panic stations when he doesn't know how to swim. Dragon. चिपकली लग रहा है, ये चिपकली है. और वो उसको पसीना आ रहा है. No, the moment I hit this, I said, "Yar, aise ye hona chahiye," because they are actually in panic. That's what I can make. Go to the next ones. Yeah. Unemployment ka to very clear hai. They have no idea what to do. Pichle saal July se unhone unemployment ke statistics dene band kar diye. Kafi shor sharaba pichle saal ho chuka tha. China mein bhi, Hong Kong mein bhi. बाकी देशों में भी, क्योंकि वो एम्प्लॉयमेंट, एक बंदे के पास अगर 2 घंटे का काम है पूरे हफ्ते में तो ही इज कंसिडर्ड एम्प्लॉयड. यस, दैट इज रिडिकुलस. नेक्स्ट, लोगों के पास कंपनियों में, स्टेट रन कंपनीज आल्सो, दे डोंट हैव मनी. तो अगर आप 45 के ऊपर जा रहे हो तो यू आर वेरी स्केर्ड कब आपको पिंक स्लिप मिल जाएगा, क्योंकि आपका पे स्केल बढ़ गया है, वो देने के पास और अलावेंसेस भी बढ़ गए हैं, तो कॉस्ट टू कंपनी बहुत हाई हो रहा था. तो वो आपको पिंक स्लिप देके नए ग्रेजुएट को अंदर लेते हैं ताकि वो बॉटम ऑफ द स्केल में रहेगा, तो मेरे पैसे खर्च नहीं होंगे. इज दैट हाउ यू रन? जॉब मार्केट सिंक हो गया है भाई साहब. सिक्योरिटी गार्ड के लिए PhDs आते हैं, वो हमारे यहां भी हैं, वो तो बिहार वाले आते हैं. वो PhD कहां से किस तरह से किया है वो हमें भी पता है. देन इनके अर्बनाइजेशन प्लान खत्म हो रहा है, जो मैंने कहा था रिवर्स माइग्रेशन हो रहा है. They're going to the rural areas. अर्बन से रूरल जा रहे हैं कि खेतों में काम करके कम से कम एक दिन में एक बार कुछ तो खाने को मिलेगा, यहां तो कुछ भी नहीं है. अब उन्होंने पैसे बचाने के लिए क्या कर दिया, बोला रिटायरमेंट हम डिले कर देंगे कि 5 साल तक कोई रिटायर नहीं होगा. 5 साल तक कोई रिटायर नहीं होगा, बट दैट डजंट मीन कि पिंक स्लिप नहीं मिलेगा. और जो प्री स्कूल्स हैं, जो डेमोग्राफिक डिक्लाइन हो रहा है, इंडिकेटर है, जितने इनके काफी सारे हजारों में प्री स्कूल्स और जो प्राइमरी स्कूल्स है वो सब बंद हो गए. अब वो दिस इज बिकमिंग अ नर्सिंग होम फॉर द एल्डरली. Elderly. Now that tells you exactly what has happened to them. Which is why number of places I say the death of the dream even before it they could achieve it. They become old even before anything they could do. The thing about unemployment, what you said, देखो. Like you said, last year, their unemployment was at a figure of, I think, 20-odd% when they stopped publishing. Stop.
When they republished the thing, they got it down to some 8 or 9%. The मजे के बात ये है कि it has now gone back to 18%. Which means from 21%, it came down to 9% and it's gone up to 18%. So you actually add this 9% to that original 21%. So unemployment in China is running at 30% plus. And if you take the thing, आपने जो बोला है कि 2 घंटा काम कर लिया तो is employed. So, right? That means the situation is even worse, actually. Plus, then you compound it. Which I was telling a minute, I would say, take yours, sir. Yeah. How they are saying this? एक तो वो 2 घंटे वाला है, दूसरा 45 to 50 years को pink slip दे दिया, जो नया आया उसको employment दे दिया, तो employment बढ़ गया. But they are not counting कि जो 45 to 50 age gap पे वो unemployed है, he is nowhere in the counting. You know, yeah, he is nowhere in the count. Yeah, he is gone home. And not only that, this business of, you know, and increasing the retirement ages. They say they've increased the retirement age because they can't afford pension. इसमें भी दो fraud हैं. एक fraud ये है कि आप 55 years increase कर दो retirement age. फिर तो नीचे नौकरी नहीं खुलेगा ना. एक तो ये है, नौकरी नहीं खुलेगा. So unemployment actually doesn't help unemployment. It doesn't, right. In any case, you're not giving them the pension bill because at 45 you already sacked him. ये कोई, you know, पता नहीं वो पीसी सरकार टाइप चला रहे हैं इनका. Illusion. मायाजाल है ये सब कुछ. I mean, I'm astounded how things are happening in China. And the closing of preschool is a big indicator that 20 years down the line, this workforce is not there. Not there. Yeah. Can we go next? Yeah. This is the one which we had done earlier, hitting economic birth. And yet, jo inko pehle yahan pe aana tha, 2070 mein, they've already, not just 20, 30, 40, they've already reached it, crossed it. They've already reached it here. हो चुका है ऑलरेडी इनका प्रॉब्लम एरिया एंड दैट इज अ बिग प्रॉब्लम एरिया दे आर फेसिंग एंड 10 20 इयर्स डाउन द लाइन इट इज गोइंग टू हिट द पीएलए वेरी बैडली दे विल नॉट हैव पीपल कॉन्स्क्रिप्ट्स के लिए बंदे नहीं होंगे बिकॉज इफ दिस 20 इयर्स डाउन द लाइन बंदे नहीं है तो हाउ डू यू गेट योर कॉन्स्क्रिप्ट्स यू डोंट हैव कंप्लीटली दे डोंट हैव द ग्रुप इज सो डीमोरलाइज्ड So, initially होता था टांगपिंग हमारे सोशलिस्ट और जो यूनियन वाले हैं वो समझेंगे वर्क टू रूल मतलब 9 to 5 जो मेरा काम है मैं वो ही करूंगा दाएं बाएं वाला काम आप मेरे को दोगे मैं कुछ नहीं करूंगा 9 बजे आऊंगा 5 बजे चला उनका वर्क टू रूल होता था वहां से आ गया बाई लॉन्ग लेट इट रॉट आऊंगा बैठूंगा काम ही नहीं करूंगा नॉट इंटरेस्टेड अब हो गया रुनशुए रन अवे फ्रॉम पीआरसी And the report that Nikkei and other Financial Times, I think, they are running Economic Times also. Their billionaires and millionaires are running away. In this year, abhi tak, more close to about 16,000 millionaires and billionaires have run away. And from 2015, they have all been parking their money either in Singapore, Australia, or the US. And US. Most of them are running away to Singapore and then onwards to US. पिछले साल भी आया था जो US में Mexican border से इतने illegal migrants आ रहे थे. Bulk of the illegal migrants were Chinese. Yes, I agree completely. They're running away, literally running away. जिसके साथ जो भाग सकता है वो भागने की कोशिश कर रहा है. यानी They're just not interested in staying on. And now that is... Yeah, and not only that, the migrants, illegal migrants through the Mexican border is at its peak. It's never... Historically, there's never been so much migration from US, China into USA through the Mexican border. You know, that gives you a large indication of where the Chinese people are going. You see, Joe
भाग सकता है वो भाग रहा है, जो फंस गया जो फंस गया, वो वही बात है, फंस गया ओबामा टाइप, वो जो फंस गया है वो ईस्टर्न सीबोर्ड से वेस्ट की तरफ भाग रहा है, यहाँ रहूंगा फंसूंगा गांव में चला जाता हूँ, कम से कम पकड़ने आएंगे तो जंगलों में छुपने के लिए जगह है, यहाँ तो कहीं नहीं छुप सकते, सब तरफ सर्वेलेंस है। और यू नो माय गट फीलिंग है जो कहीं भाग नहीं सकता ना, वो जी चिनपिंग उसको पकड़ के वो जियाकोंग विलेजेस में भेज रहे टिबेट में। Bumbling PLA, and I say it continuum since the Deng Xiaoping era. Why? Deng Xiaoping ne 1985 mein bola tha PLA ka two inabilities. That they cannot fight modern wars and they have insufficient officers. तब officer cadre उतने आते नहीं। Who 2006 में बोला था दो incompatibles that they cannot win informatized local wars and they are not capable to execute missions. These are very big statements कि mission आप execute नहीं कर सकते। Xi Jinping लेते ही 2013 में दो gap बताया कि मॉडर्नाइजेशन लेवल्स एंड नीड्स फॉर नेशनल सिक्योरिटी ये गैप है, ये पीएलए में नहीं है। 2014 में कहता है थ्री वेदर्स, वेदर दे पार्टी कैन मेंटेन होल्ड, तब से शक है इसको पीएलए में कि पार्टी के कंट्रोल में नहीं है, एंड विन वॉर्स, कैन दे विन वॉर्स, तब भी शक था, कैन कमांडर्स लीड इन वॉर, एंड दैट लेड टू 2015 जो टिल डेट है फाइव कैनॉट्स। He says the commanders cannot judge a situation, cannot pass orders, cannot deploy troops, cannot judge fleeting opportunities and cannot understand higher commander's orders. Hello, तो ये leader कैसे बना, officer कैसे बना? ये तो officer का charter है यार, तो officer बना कैसे ये? And you are telling नीचे से लेके ऊपर तक सब ये problem है, तो भाई साहब किस खेत की मूली है ये? फौज में आए हो तो ये तो करना है, यू हैव टू जज अ सिचुएशन, ऑर्डर्स पास करने, ये तो बेसिक आपको सिखलाया जाता है, हाउ टू जज, हाउ टू पास ऑर्डर्स, हाउ टू डिप्लॉय योर ट्रूप्स लड़ाई के लिए, हर चीज का डिप्लॉयमेंट के लिए बताते हैं कि एलएमजी कैसे, एनएमजी कैसे, हर चीज कैसे, सारा डिप्लॉयमेंट कैसे होता है, फ्लीटिंग अपॉर्चुनिटीज आपको रेगुलर एक्सरसाइज करते हो, सही एक्सरसाइज करते हो तो यू विल अंडरस्टैंड कि दिस इज अ फ्लीटिंग अपॉर्चुनिटी दैट यू कैन टेक। अब इतने सारे एक्सरसाइज, एनुअल एक्सरसाइज, सब जितने उनके ट्रूप्स हैं एनुअली एवरीबॉडी इज एक्सरसाइज, डिस्पाइट दैट यू से ही कांट डू इट, और हायर कमांडर के इंटेंट ही नहीं समझ सकता, क्यों कैसे समझेगा? हायर कमांडर का इंटेंट समझने के लिए एक तरीका होता है जिसको हम कहते हैं डायरेक्टिव स्टाइल ऑफ कमांड, जिसमें ऑर्डर्स नहीं इंस्ट्रक्शंस मिलते, वेयर द हायर कमांडर सेज ये मेरा इरादा है ऐसे करना है, उसके अंदर You decide how you're going to fight and how you're going to achieve his intent. लेकिन throughout आपका PLA जब से बना है, you have autocratic control. कि मैं बताऊंगा तुमने क्या करना है, कैसे करना है, मजाल आप कोई चेंज कर दो, उसके बाद ये रो के क्या फायदा, ये करने के बाद भी आप autocratic style से कमांड करते हो, जो आपके विरुद्ध जाता है उसको sack कर देते हो, तो how will he understand your intention? उसको तो पता ही नहीं है intention आपका, क्यों? क्योंकि आपको खुद को नहीं पता आप करना क्या चाहते हो, जब आपको खुद ही नहीं पता क्या करना है तो बेचारा वो नीचे क्या समझेगा। और इसका बिगेस्ट धक्का क्या हो रहा है, सिंगल चाइल्ड पॉलिसी, वो मरना नहीं चाहता कॉन्स्क्रिप्ट, क्योंकि उसके सर पे दो फादर हैं और दो पेरेंट्स हैं और चार ग्रैंड पेरेंट्स हैं, अगर शादी हो गई है तो दो और इनलॉज हैं और उनके इनलॉ ग्रैंड पेरेंट्स हैं, इतने बंदों को उसका ख्याल रखना है, मर गया तो कौन ख्याल रखेगा? देन कॉन्स्क्रिप्ट एंड कॉन्ट्रैक्ट सोल्जर्स कैनॉट विन यू वॉर्स, वॉलंटियर सोल्जर्स वेल ट्रेन्ड जो आए हैं वॉलंटियर होके, कॉन्स्क्रिप्ट और कॉन्ट्रैक्ट इसका सामना नहीं कर सकते। क्लियर इमर्ज होके आ रहा है कि जब शुरू में रशिया यूक्रेन का लड़ाई हुआ था, रशिया हैड आउटसोर्स्ड टू वागनर, टिल दे डिडंट टेक कंट्रोल
भागते थे लोग वहां से। अब यही प्रॉब्लम यूक्रेन को फेस हो रहा है, उनके पास कॉन्स्क्रिप्ट और कॉन्ट्रैक्ट सोल्जर्स, कॉन्स्क्रिप्ट और कॉन्ट्रैक्ट सोल्जर मरने नहीं आए, वो किसी और मर्जी कारण आए हैं, वो मरना नहीं चाहता तो वो तो भागेगा, ठीक है। आपके पास प्लेटफॉर्म्स बहुत आ रहे हैं, सब लिखते हैं ओहो हो सेकंड वर्ल्ड्स लार्जेस्ट नेवी, ट्रेंड सोल्जर्स कहाँ है उस प्लेटफॉर्म के ऊपर? हैव योर पीपल ऑब्जॉर्ब दैट टेक्नोलॉजी? डू यू हैव अ ट्रेनर टू ट्रेन ऑन दैट प्लेटफॉर्म? तो ये प्लेटफॉर्म लेके क्या करोगे जब आपके पास ट्रेंड सोल्जर नहीं है उसको इस्तेमाल करने के लिए? और नंबर टू, तो प्लेटफॉर्म के ऊपर के एफिकेसी के ऊपर ही क्वेश्चन आ रहे कि प्लेटफॉर्म ही क्वेश्चन मार्क है, जब आपके न्यूक्लियर सब लेटेस्ट स्टेट ऑफ आर्ट आप बोलते हो वो सिंक हो जाते हैं, तो देन पीपल स्टार्ट क्वेश्चनिंग ना कि भाई क्या है। अब लाइक आई सेड, ऑटोक्रेटिक सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल है, ऊपर से कापोदी टूटी कापी का हुक्म आ गया है, आप हुक्म बदली कर नहीं सकते। आपको पता है कि जो इंस्ट्रक्शन मिला है गलत है, आप कह भी नहीं सकते ये गलत है, और आप अपने मर्जी का कर भी नहीं सकते। आप कहोगे तो मरोगे, करोगे तो मरोगे। दैट इज हाउ इट हैज कम टू लेट इट रॉट और रन अवे। एंड पर्जिस धड़ाधड़ हो रहे हैं, पहले भी मैंने कहा था पर्ज सीनियर ऑफिसर का होता है, तो एक इकलौता सीनियर ऑफिसर नहीं होता है, उसके साथ उसका पर्सनल स्टाफ होता है, उसके हैंडपिक स्टाफ होता है जो उस साथ लेके आया है, मेरे स्टाफ हेडक्वार्टर में रहेगा, ये सारे पर्ज होते हैं। इस पे एक बड़ा प्रश्न चिन्ह आ जाता है, इज द पीएलए रेडी? मेरे को लगता नहीं है पीएलए इज रेडी, क्योंकि पिछले साल नवंबर में भी उन्होंने पीएलए डेली में छाप दिया था ऑपेड में, द पीएलए इज नॉट येट रेडी फॉर वॉर। इज दिस द रीजन नाउ सडनली इज बीन पुश्ड टू अ कॉर्नर एंड ही इज आस्क होल्डिंग आउट अ हैंड टू इंडिया की भैया कर लो कुछ सुलह। बट अगर ये हम देख रहे हैं तो दूसरी तरफ देख रहे हैं इज एग्रेशन इन दी ऑन दी ईस्टर्न सी बोथ साउथ चाइना सी ताइवान जापान सबके साथ। तो हमारे साथ सुलह करने का क्या कि भाई एक फ्रंट को मैं किसी तरह मैनेज कर लूं और एक ही फ्रंट रहे मेरे लिए? मुझे लगता ये है, आपके साथ सुलह करने के लिए नहीं है, कि आपको गुमराह करने के लिए है कि यार आपसे सुलह करना चाहता है लेकिन वहां है। लेकिन जयशंकर जी ने तो ओपनली कह दिया जब उनसे पूछा था कि भाई उनके फॉरेन मिनिस्टर वांगी ने कह दिया था कि भाई चार पॉइंट पे हमने पुल आउट कर लिया है इंक्लूडिंग गलवान, मतलब पीएलए ने पुल आउट किया। हमारे यहाँ से अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आया है, लेकिन ये हमने कह दिया है कि भाई हम तो पुल आउट नहीं करते, भरोसा नहीं है उनको। दैट्स अ टेलिंग स्टेटमेंट। तो पीएलए तो बम्बलिंग करता रहेगा, इन्हें आप जो जिस आदमी को तैरना नहीं आता उसको डीप एंड में फेंक दो बगैर सपोर्ट के, तो वो क्या करेगा? टंग शाओपिंग, जियांग ज़ेमिन, हु जिनटाओ, उनको धीरे धीरे शैलो एंड से तैरना सिखाते सिखाते लेके आ रहे थे, जैसे जो कंबाइंड आर्म्स ब्रिगेड करके बना दिया है ब्रिगेड बैटल ग्रुप, इसका प्रैक्टिस तो 2006 से शुरू हो चुका था। क्या स्ट्रक्चर होना है, एक्साइजेस में लाते थे ब्रिगेड बैटल ग्रुप बटालियन बैटल ग्रुप, करते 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 2011 तक ये थोड़ा सेट हुआ था और धीरे धीरे कन्वर्ट करना शुरू किया था। इसने तो आओ देखा ना ताओ सबको कन्वर्ट कर दिया। एंड सेंट्रली सारा कुछ कर रहा है, एसएसएफ बना था उसको तोड़ दिया, पीएलए सबको पर्ज कर दिया, रॉकेट फोर्स को, अब रॉकेट फोर्स में रॉकेट फायर किया तो पीएलए नेवी का एक सबमरीन डूब गया, उसमें कितने लोग मरे हैं? पहले भी गलवान में लोग काफी इसके पीछे पड़ गए थे, उनके काफी कैजुअल्टीज हुए थे जिनको रिकॉग्नाइज नहीं किया था, चार पांच को ही अभी तक रिकॉग्नाइज किया, अभी भी नाराज है लोग। पिछले साल एक सबमरीन डूब गया था जिसमें 51 लोग मरे थे, उनको तो रिकॉग्नाइज ही नहीं किया। ये सबमरीन भी डूब गया, इसमें कितने मरे हमें पता ही नहीं है, मरे नहीं मरे पता ही नहीं है। इज दैट हाउ यू पीएलए नाराज क्यों नहीं रहेगा सीपीसी से? अगर सीपीसी चाहता है कि पीएलए उनके साथ रहे, तो अगर पीएलए का कोई मार्टिर होता है या मर जाता है,
आपके लिए काम करते हुए मर जाता है तो कम से कम सीपीसी को तो रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि ये मरा है मेरे लिए, उनके एनओके को कुछ बताना चाहिए, कुछ देना चाहिए, कुछ होना चाहिए, कुछ नहीं। एंड देन यू एक्सपेक्ट कि पीएलए आप पे भरोसा करेगा। तो पीएलए का तो अभी ये है कि भाई किसके साथ रहेगा, क्या करेगा, कौन है जो पीएलए को कंट्रोल करेगा या पीएलए इनको कंट्रोल करेगा, क्या होगा। पीएलए दूसरे से लड़ नहीं सकता, अंदर वाले लोगों के साथ तो फर्स्ट क्लास लड़ सकता है, जैसे उसका चम्मच भी करता है पाकिस्तान आर्मी, बाकियों से तो लड़ने में तो पिटपुटा के आ जाता है और बोलता है कि हम जीत गए, लेकिन अपने देशवासियों को साथ तो अच्छे से कुटाई करने के लिए तैयार है, क्योंकि दूसरे तरफ से गोली नहीं चलती ना। जब अब जैसे देख लो आप केपी और बलूचिस्तान में गोली चलने लगी तो उसको समझ नहीं आ रहा क्या करेंगे। तो अभी चाइना में लोगों के पास हथियार है नहीं, लेकिन अगर हथियार आ गए तो फिर पीएलए क्या करेगा। जब रेवोल्यूशन आता है वो बता के नहीं आता, बता के दिया। एंड रेवोल्यूशंस यू नो फिनिश ऑफ स्टेट्स एज दे हैपन। माय व्यू इज यू नो स्लोली ही इज हेडजिंग टू अ रेवोल्यूशन। And China, if you look at the history of China, China has had revolutions and revolutions and revolutions every 100 to 200 years. So regime change has been through revolution. Revolutions. Actually, it's a serious question. Is China hitting the revolution threshold? हिसाब से उसी को डिले करने के लिए इसके विंग्स क्लिप किए हैं। दैट इज यू लुक एट द डिसीजंस थर्ड प्लेनम एंड लुक एट दिस पॉलिट ब्यूरो मीटिंग व्हिच वाज सपोज्ड टू बी पॉलिटिकल वेंट इकोनॉमिक एंड दे हैव गॉन अगेंस्ट व्हाटएवर ही वांटेड। एक्चुअली इट्स नॉट ओनली थर्ड फुल यू नो थर्ड प्लेनम, यू लुक एट इट फ्रॉम द 20 पार्टी कांग्रेस, द एनपीसी, देन यू नो यू प्लॉट ईच ऑफ दिस एंड देन यू सी व्हाट ऑल दैट टोटल the change in the thing, and then you see and the fact that this demographic decline has taken place and property we've been talking now ever since you and I started this story, we've been talking of properties, right? And everyone's saying no, yeah, property hai to kya hua, China will pull out. China can pull out of everything except itself. That's the way it is. One of their writers, economists, he had said they need 1.5. This is not enough, he had said. Immediately they require 1.5 trillion US dollars. Trillion, yeah. 1.5 trillion for that. Where will you get it from? You know, right? And of course, the pity is there's so many people who believe that China's economy is strong and it is going to rule the world and all that. Anyway. Yes. Well, it's up to them. We can't, but let's put across our point of view, which is based on their facts. Yes. So, an average PLA, it's an average PLA. Kyun? Centralized autocratic decision making. जब आप बोलते हो नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर, दैट इज इन्फॉर्मेटाइज्ड वॉरफेयर, वो जो लैंग्वेज वगैरह सुनता है, बेसिकली नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर. Network centric warfare asks for a decentralized command and control decision making, which is a directive style of command. Autocratic decision making, you cannot fight future wars. You are fighting the first and second generation warfare. Future war, aap lad nahi rahe. To aap jitna bol do, main AI la raha hu, main ye la raha hu, main wo la raha hu. Bechara wo AI ko istemal karne ke liye Xi Jinping ka hukum ka wait karega. Us AI ka kya karega? Achar dalega. अगर शी जिनपिंग ने हुक्म नहीं दिया, वो सो रहे हैं या कहीं और व्यस्त हैं, तो डिसीशन गया और वो अपॉर्चुनिटी जो आपको मिला था वो निकल गया। फाइव कैनॉट्स का मैंने बता ही दिया, इक्विपमेंट क्वेश्चनेबल है, मैनपावर इल ट्रेन्ड है, कॉन्स्क्रिप्ट्स एंड कॉन्ट्रैक्ट वर्सेस वॉलंटियर। एंड प्रॉब्लम ये है, व्हाई आई एम सेइंग इल ट्रेन्ड एंड पुअर, ये जो पुअर लीडरशिप है, लास्ट पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, loyalty and fealty to leader in CPC.
योर मेरिट डजंट काउंट. अब जब ओवर द इयर्स जब इन्हीं लोगों को आप लेके आओगे तो इट लीड्स टू व्हाट वी कॉल इज मीडियोक्रेसी. दैट इज मीडियोकर ऑफिसर, एवरेज बिलो एवरेज ऑफिसर आएगा. तो अगर एवरेज बिलो एवरेज ऑफिसर को आप उठा के लेते आ रहे हो इतने साल बाद, तो ये लीडरशिप पुअर तो होना ही है. या एंड आई लाइक टू जस्ट हाईलाइट टू एवरीवन, यू नो, आई विल टेक द स्लाइड ऑफ एंड वी विल कम फेस टू फेस एंड वी विल, आई लाइक टू हाईलाइट जस्ट बिफोर वी स्टार्टेड दिस वीडियो वी वर डिस्कसिंग, यू नो, बोथ ऑफ अस वी वर्कड एट अ फेयरली हाई लेवल इन मी हेडक्वार्टर्स. We used to have interactions with the chief and our deputy chief and higher ups. And one of the things which in the Indian Army, which we were always proud of, was the ability to tell our senior, sir, you're wrong. And I think this is why you are wrong. You may like to course correct and put across all facts. And after listening to all facts, if he did say, this is my order, we used to take it. But we never had the, what shall I say? We always were allowed to put the facts up. We were always, never put down from putting our facts up. And most importantly, it's been my experience. I'd like you to share that also, yours. When we gave this against our seniors, or I wouldn't say against our seniors, but a different opinion. Invariably, the senior saw sense, and I've never had an experience where the senior didn't change his mind based on your thinking or your advice or your analysis. I think this is a very important factor which differentiates good leaders and bad leaders. China is an example of bad military leaders, and India is an example of good military leaders, and I'm proud of it. I want your views on this before we get back to China, Rajiv. Yes. I think this is a thing which people need to understand this. Right through, we are taught the military decision-making process. Wherein, when a problem is given to a unit or a sub-unit, it is the duty of the principal staff officer to get all the details together and brief the commander that this is what has come, these are the details, and give his recommendations. Now a discussion has started. The commander there or his deputy along with him, they may present something else. If the staff officer feels no, something is not right in that, he is well within his right in the military decision making process to counter that, and not just counter for countering's sake, counter with that logic. With facts and say that, give his logic and analysis why he feels it is wrong. After that comes the directions, and more often than not, it is not necessary because of the commander having been through all this process. He might be able to guide you and tell you ki bhai sahab aapne ye point to bahut sahi bataya, acha kiya, lekin in point pe aapne dhyan nahi diya, aur ye point se ye reason hai, ye point aapne sahi bataya, to main apna decision modify karke aise dal raha. Now that is a लर्निंग प्रोसेस टू द स्टाफ ऑफिसर कि मैंने 5 पॉइंट तो बता दिए थे, लेकिन ये 3 क्रिटिकल पॉइंट जो कमांडर ने बताया मेरे को, वो मैं भूल गया था. अब वो कभी जिंदगी में नहीं भूलेगा कि भाई साहब ये 5 के साथ इस 3 का भी ध्यान रखना चाहिए इस तरह के सिचुएशन में. हर सिचुएशन में नहीं, इस तरह के सिचुएशन में. नो, दैट इज द मिलिट्री डिसीजन मेकिंग प्रोसेस. वो मेरे को दिखता नहीं है पीएलए. या दैट्स द थिंग, यू सी, लीडरशिप इज 80% of winning a battle is leadership. The rest, everything else comes later. अगर आप leadership में poor है तो लड़ाई कैसे जीतने वाले हो आप? Yeah. अब देखिए जो ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया कैप का क्रिकेट का रिवाज है कि they always target the captain. Yes. तो बोलते हैं कि opposition के captain को out कर दो, या उसको कैच आउट कर दो, रन आउट कर दो, या उसको अगर वो बॉलर है तो उसको छक्का मारो, उसका मनोबल को तोड़ दो, तो देन यू विल विन. एंड इन दिस केस शी जिनपिंग उसका खुद के लीडर्स का मनोबल को तोड़ रहा है. दैट्स द पॉइंट. सिंपल चीज है, अगर वो बोलता है कि चलो एलएसी पे मैंने अटैक करना है, बटालियन कमांडर आता है, इंस्ट्रक्शन क्या देगा अपने ट्रूप्स को, डिप्लॉय कैसे करेगा, कौन कहां पे
हमला करने वाला है, अगर कोई फ्लीटिंग अपॉर्चुनिटी मिली इस हमला करते वक्त की उसको जल्दी से कब्जा कर लो, नहीं है तो कैसे करेगा, कहां से करेगा? That's the thing. Okay. तो अभी क्वाड, अभी I won't say क्वाड has become strong, but दिन ब दिन स्ट्रॉन्ग होते जा रहा है और वो चाइना के डोरस्टेप पे आ गया। क्या पीएलए रिस्पॉन्ड करेगा? क्या उसने सोचा था ये होगा? अब क्वाड ने बोला है जॉइंट पेट्रोल होगा इंडो पैसिफिक में, जो इलीगल फिशिंग चाइना कर रहा है उसको चाइनीज शिप्स को पकड़ेगा। ठीक है, अब इलीगल फिशिंग इंडो पैसिफिक में इट स्टार्ट्स फ्रॉम द ईस्टर्न सीबोर्ड ऑफ अफ्रीका एंड गोज राइट अप टू वेस्टर्न पैसिफिक। ये इंडोनेशिया के पास भी आ रहा है। इंडिया हैज एग्रीड टू जॉइन, क्या करेगा? एंड दे हैव ऑल एग्रीड टू आर्म्ड पेट्रोल्स। अब ये तो लिटरल मसल फ्लेक्सिंग हो गया ना आपके इलीगल फिशिंग जो भी, क्योंकि हमारे पास एक, लोगों को पता नहीं है, मैरिटाइम डोमेन अवेयरनेस का एक फ्यूजन सेंटर है इन गुड़गांव, जिसमें और एक इनका वेस्टर्न पैसिफिक में भी था, दोनों अभी फ्यूज हो गए हैं। पूरे इंडो पैसिफिक का जो शिपिंग चल रहा है हर एक का मिनट टू मिनट ट्रैक अवेलेबल होता है, कौन से शिप कहाँ जा रहे हैं। कोई नया शिप निकल के आता है, सैटेलाइट जो पकड़ता है पता लग जाता है ब्लैक है तो ये इलीगल है, छुपा रहा है। अब चीन कई दफा अपने शिप्स को छुपा के ले जाता है, वो छुपा नहीं सकता, फंसेगा क्योंकि ये आर्म्ड पेट्रोल हो रहे हैं। अब आई एम जस्ट एक्सपेंडिंग फर्दर, अपने खुद के पीएलए के शिप्स को, पीएलए नेवी के शिप्स को ब्लैक निकालता, इलीगल फिशेस तो है ही ब्लैक, उनको मदद करने के लिए उसके मैरिटाइम मिलिशिया जाते हैं वो ब्लैक हैं, कई दफा उसके कोस्ट गार्ड वाले जो नीचे आ जाते हैं नटुना सी के पास वो भी ब्लैक होते हैं इंडोनेशिया के पास। अब ये सब आर्म्ड पेट्रोल तो पकड़ने लगेंगे तो व्हाट इज द रूल ऑफ एंगेजमेंट दैट पीएलए विल टेल टू देयर पीपल? फायर खोलने की हिम्मत है? फायर खोल दिया तो लड़ाई, लड़ने के लिए तैयार है? और वही मैंने बोला, वन स्टेप फॉरवर्ड टू स्टेप बैक। पैसिफिक ओशन पहली बार 1980 के बाद पहली बार इसने पैसिफिक ओशन क्लेम करता है, साउथ पैसिफिक आइलैंड के पास गिरा है, पता नहीं कौन सा मिसाइल फायर किया था, सम से DF-41 का नया था या DF-31 वाला नया था पता नहीं, बट वो किया और उसका नया सबमरीन सिंक हो गया डॉक में। अब वो सोचने वाली बात है, वुहान तो यांगसे रिवर में है, न्यूक्लियर सब वुहान के पास क्या कर रहा था? वुहान के पास वो वुशचांग ऐसी कुछ नाम है उस डॉक का जहां पे सिंक, तो यांगसे नदी में क्या कर रहा था और उसमें न्यूक्लियर फ्यूल था नहीं था? ये पूरे यांगसे नदी में कितने मिलियंस पीपल रहते हैं, करोड़ों लोग रहते हैं इनके, उनके जान के साथ खेल रहे हो? न्यूक्लियर लीक हो रहा है क्या पानी के अंदर? इज द वॉटर बिकमिंग अनयूजबल? एंड दिस वॉज द लेटेस्ट सबमरीन, स्टेट ऑफ आर्ट टाइप 96, टाइप 96 जो सिंक हो गया, एक बड़ा टॉम टॉम करके दिखाया था कि मैंने तीन एयरक्राफ्ट कैरियर एट द सेम टाइम, जो तीसरा वाला है वो तो अभी ट्रायल्स कर रहा है, दैट इज नॉट एट सी, दो को सी में डाला था, यस चार पांच बैटल ग्रुप के साथ उसने निकाला था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, कहां है वो? एक साउथ चाइना सी में था, एक ताइवान के दूसरे तरफ था, उसके बाद क्या है? क्योंकि उनका रिकॉर्ड है हर बार जब ये जाते हैं उसके बाद सीधे डॉक में जाते हैं रिपेयर के लिए, ऐसा क्या प्रॉब्लम है कि सेल करते ही साथ आप रिपेयर के लिए जाते हो डॉक में? चलो डॉक में खड़ा होता है दैट्स अ डिफरेंट थिंग कि बर्थ में आ गया, अभी शिप गया नहीं है बर्थ पे आ गया, बट टू गो इन टू ड्राई डॉक एंड गेट इन टू रिपेयर, अगर वो हालत है आपके एयरक्राफ्ट कैरियर की तो आप ब्लू नेवी, ब्लू वाटर नेवी कैसे हो गए यार? हर एक दो हफ्ते के लिए बाहर जाते हो और आप ड्राई डॉक में आ जाते हो मेंटेनेंस के लिए,
इतना कौन मेंटेनेंस करता है आपके एयरक्राफ्ट कैरियर्स का? इट्स कैन ही रेस्पॉन्ड, क्या इसने एनवेलप ज्यादा ही धक्का दे दिया है? जो अपने गॉड ब्लेस हिज सोल बिपिन रावत कहते थे ना, सलामी स्लाइसिंग, हम कहते थे सलामी खुद का कर रहा है ये, पुशिंग द एनवेलप, कहीं एनवेलप इतना तो नहीं हो गया कि खुद का सलामी स्लाइस हो गया, सलामी स्लाइसिंग हो गया, दैट्स जो सलाम था। मैंने कहा जो पैनिक स्टेशंस तीन चार पॉइंट थे, आपको दोबारा बता दूं, थर्ड प्लेनम वर्सेस पॉलिट ब्यूरो मीटिंग, जिन शंकर साहब ने भी कहा था थर्ड प्लेनम नहीं, आप 20th कांग्रेस से देखो, एनपीसी देखो, थर्ड प्लेनम देखो, सबका एक लाइन था, पॉलिट ब्यूरो मीटिंग में सारा किस तरह इकोनॉमी को करना, वो टैक ही चेंज हो गया। अब शिफ्ट फ्रॉम एक्सपोर्ट टू इंटरनल कंजम्पशन, इज इट फीजिबल जब लोगों के पास पैसे नहीं है? जब इंटरनल कंजम्पशन को स्ट्रेस देना था, आप एक्सपोर्ट पे लगे रहे, जब एक्सपोर्ट बंद हो गया, पैसे नहीं है, तो बोलते हो इंटरनल कंजम्पशन। एक बार तो इनके वान होनिंग ने एक दो महीने पहले भी कहा था कि भाई इंटरनल कंजम्पशन में जरूरत पड़ी तो लोगों को पैसे भी तो दे दो। अब पैसे कहां से दोगे? बैंक्स, रियल्टी सेक्टर, एक्सपोर्ट्स, डेमोग्राफी, सब कोलैप्स हो रहा है, बीआरआई कोलैप्स हो रहा है, इनको समझ नहीं आ रहा क्या करें। जो यूथ है वो बहुत रेस्टिव है, जो भाग सकते हैं भाग रहे हैं, बाकी रूरल जा रहे हैं, नहीं तो कुछ करने, टोटली डिमोरलाइज घूम रहे। इनर पार्टी स्ट्रगल चल रहा है, क्योंकि शी जिनपिंग हाँ आता है 15-20 मिनट आधा घंटा बैठता है कहीं, बट उसके सारे डिसीशन चेंज हो रहे हैं। इसमें मेरे लिहाज से एक गैंग ऑफ फोर कंट्रोल करता है, ताइची है जो उसका पर्सनल फैक्टम फैक्टोटम रहा है फ्रॉम द टाइम जेजांग टाइम से, उसी के साथ चलता आ रहा है, और वो पार्टी के जनरल ऑफिस का सेक्रेटरी है जो कोऑर्डिनेट करता है पूरे पार्टी का काम। उसके नेक्स्ट है वान हुनिंग द ग्रेट सर्वाइवर, जो चैंग ज़ेमिन, हू जिनटाओ, चैंग इसके साथ शी जिनपिंग के साथ भी चल रहा है। तीसरा इसका प्रीमियर जो लेके आया था ली चियांग, जो उसको कुछ नहीं आता इकोनॉमी, उसके अगेंस्ट भी इतने सारे आर्टिकल ग्लोबल टाइम्स में भी आ चुके हैं कि भाई झूठ बोलता ही है। और चौथी है इसकी वाइफ पेंग ली वांग। अब ये उसी तरह से गैंग ऑफ फोर चल रहा है जो माओ के टाइम में 72 to 76 में हुआ था, उसके फोर्थ वाइफ और ये तीन थे। तो दिस इज टॉकिंग ऑफ इनर पार्टी स्ट्रगल्स, विल द अदर्स एक्सेप्ट ऑल दिस नॉनसेंस? बट क्वेश्चन है If not she, who? अगर Xi Jinping नहीं तो, yeah, especially about that Peng Liyuan, his wife. You know, she started interfering or rather having a say in posting of officers also and officers. Promotion of officers. You know, that's absolutely copying what Mao Zedong's wife did. Right, sir. And so PLA is questionable. मोर एंड मोर उसका आइसोलेशन हो रहा है, जैसे आपने ओपनिंग में कहा था कि वेस्ट एशिया में जो कुछ था वो तो खत्म ही हो गया। अभी वेस्ट एशिया में कोई इसके बारे में, चीन के बारे में बात भी नहीं करता। यूक्रेन रशिया के लड़ाई में भी जितना लोगों को भारत पे भरोसा है, चीन पे किसी को भरोसा भी नहीं है। चीन बर्नड हिज चाइना बर्नड देयर फिंगर्स एंड शी जिनपिंग बिकॉज दे सपोर्टेड हमास एंड अदर, ईरान एंड अदर्स। अब वो पासा उल्टा पड़ गया, उनको भरोसा कौन करेगा उनके ऊपर? तो ऑब्वियसली अब पैनिक स्टेशन आएगा, क्योंकि अगर इसको कंट्रोल नहीं करेगा, सीपीसी विल लूज पावर इन चाइना, एंड सीपीसी वुड नॉट लाइक टू लूज पावर इन चाइना। देयर इज अ प्रॉब्लम देयर, एंड दैट प्रॉब्लम इज वेरी खास, या अनलेस दे आर एबल टू मैनेज। अब हमारे लिए लेसन क्या है भाई? लोग कहते हैं लेट्स बी द न्यू चाइना, आई एम सॉरी, आई डोंट वांट टू बी द न्यू चाइना, लेट इट बी अ न्यू राइजिंग भारत, राइजिंग इंडिया। हम अपने तरीके से राइज करेंगे, हमें चाइना को कॉपी करने की जरूरत नहीं है। जैसे कई लोग कहते हैं लेट अस गो फॉर चाइना प्लस वन, सॉरी चाइना प्लस वन तो वेस्ट साउथ ईस्ट एशिया गया था, वो तो वहां पे डंप करके उनके कंपनियों को खत्म कर दिया। तो वी शुड लुक एट भारत प्लस वन। कोई कहता है जो उसके पास ओवर कैपेसिटी है वो ले लो, अरे यार उस ओवर कैपेसिटी का मार्केट नहीं था इसीलिए तो इसका इकोनॉमी कोलैप्स हुआ है, उस ओवर कैपेसिटी को लेके मैं क्या करूंगा? हमें बोलना चाहिए कि जो भी एमएनसीज वहां पे थे आप यहाँ आ जाओ, प्रोवाइड दी
type of environment so that they can come. Wo kaise? Bahut important jo usne miss kiya tha. We need to maintain our balance between urban and rural growth. To some extent, I am happy information aa raha hai ki hamari badi companies bhi ab tier 1 nahi, tier 2, 3, 4 cities ko target kar rahi hai. Yes, this urban and rural divide has to reduce. इंटरनल कंजम्पशन एंड एक्सपोर्ट के बीच में बैलेंस रखना है, किसी एक या दूसरे को ज्यादा नहीं करना है. मोस्ट इंपॉर्टेंट, देयर हैज टू बी एन इवन एंड इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक ग्रोथ अक्रॉस ऑल स्टेट्स. इंटीग्रेटेड किस का मतलब क्या होता है? एक स्टेट में अगर मेरी कंपनी है जो फाइनली सारे प्रोडक्ट को इंटीग्रेट करके सेल करेगा, उसके एंसिलरीज अगल बगल स्टेट्स में भी तो हो सकते हैं. You get an integration. अगर इसी तरह से, अगर लेट अस से तमिलनाडु में मेन कंपनी है, उसके मेरे आंध्रा एंड कर्नाटका या तेलंगाना, यहाँ पे मेरे एंसिलरीज हैं जो आ रहे हैं. उसी तरह से कर्नाटक वाले यहाँ आंध्रा महाराष्ट्र अपने केरला, जब इस तरह से इंटीग्रेशन होता है ना, तब एवरीबडी लुक्स एट एवरीबडीज ग्रोथ. एक दूसरे के पत्ता काटने के लिए नहीं आते हो आप. पत्ता काटना नहीं चाहिए यहाँ पे. एक दूसरे को साथ मिलके बढ़ोगे, इस तरह से करोगे, तो यू विल हैव अ बेटर स्प्रेड, बेटर बैलेंस बिटवीन अर्बन एंड रूरल. यू विल गेट अ बेटर इंटरनल कंजम्पशन एंड एक्सपोर्ट्स एंड यू विल ग्रो. इसमें हमें एक चीज लास्ट में वो कवर करूंगा मैं. You have to make sure that there is a capability development of your security forces. Very important to ensure a stable internal and external security environment. Iske bagair economic growth is going to be tough. Let's be clear on that. Ki jab tak aap sudrid nahi ho, economic growth is difficult. Uske next jo diya hai maine, saksham. Infrastructure acha hona chahiye, skill development hona chahiye, ease of doing business. एनर्जी रिसोर्स सिक्योरिटी. जब तक आप ये सक्षम और सुदृढ़ता नहीं है, तो जो सेकंड पॉइंट जो मैंने दिया था, आपका इकोनॉमिक ग्रोथ बड़ा डिफिकल्ट होगा. ये तीनों के बीच में आपको बैलेंस रखना पड़ेगा. और इसमें क्या है जो मेरे को अभी दिख नहीं रहा है? हम सब हाईटेक के पीछे भाग रहे हैं. आई एम सॉरी, MSMEs आर द फाउंट ऑफ ऑल योर इकोनॉमिक ग्रोथ. MSMEs में आपके सारे एंसिलरीज MSMEs में आते हैं. बड़ा कंपनी बना के क्या करोगे घंटा, जब MSMEs को नहीं सपोर्ट करोगे आप? जिस तरह से बड़े कंपनीज हाईटेक को आप सपोर्ट कर रहे हो, प्लीज ऑल्सो सपोर्ट द लो एंड मीडियम टेक. ऑल्सो लो और मीडियम टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स ऑल्सो हैव अ ह्यूज मार्केट. आपको पिन चाहिए होता है, आपको जूते चाहिए होते हैं, सॉक्स चाहिए होता है, आपको छोटे छोटे आपके ये तार चाहिए होते हैं, केबल्स चाहिए होता है, चार्जर चाहिए होता है, आपको UPS चाहिए होता है, बल्ब चाहिए होते हैं ना. देयर सो मेनी थिंग्स इन लो टू मीडियम टर्म. इट्स अ ह्यूज मार्केट. हम अंधे हो रहे हैं केवल AI क्वांटम AI ये वो यही देख रहे हैं. हाईटेक, यस हाईटेक हैज इट्स प्लेस, बट लो एंड मीडियम टेक हैव अ ह्यूज मार्केट. और उस हाईटेक के अंदर काफी लो एंड मीडियम टेक के सामान भी लगते हैं. मिसाल के तौर पे हम रोते हैं कि भाई अगर आपके कॉमर्स मिनिस्ट्री के उसमें जाके आप अपने एक्सपोर्ट्स का टेबल, इंपोर्ट्स का टेबल देखोगे, कई लोग कहेंगे कि भाई हम रिएक्टर्स चाइना से इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि वो हेडिंग में रिएक्टर दिया होता है. रिएक्टर हम नहीं कर रहे. उसके अंदर देखोगे सारे लो एंड मीडियम टेक, बुश वॉशर नट बोल्ट पाइप योर होजिंग ये ले रहे हो वहां से. आप बना नहीं सकते. इन्हीं के लिए तो मैं कह रहा हूं ये MSMEs को सपोर्ट करना है आपको. गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए इनको. इनको देना चाहिए जो आप कहते हो हॉलीडे फ्रॉम टैक्सेशन 5 years 7 years टू बिल्ड देम अप. तभी जाके आप डिपेंडेंसी जो आप चीन में लगा रहे हो, बल्क ऑफ योर डिपेंडेंसीज आर लो एंड मीडियम टेक. और जब तक वो उसके लिए आप एनवायरमेंट नहीं बनाओगे, तो आप कैसे लेके आओगे इंडस्ट्री को यहां पे? एक कोई इंडस्ट्री होता है वो सब कुछ नहीं बनाता. अगर मैं कार बना रहा हूं, कार का हर पार्ट नहीं बनाता मैं. मेरे एंसिलरी होते हैं जिससे मैं लेता हूं, वो ला के देते हैं मेरे को.
मैंने क्वालिटी चेक किया होता है, मेरे बंदे चेक करते हैं, वो बना के देता है और मैं लानता हूं उसके अंदर। मैं एक जगह सब कुछ को इंटीग्रेट करता हूं, जो क्रिटिकल पार्ट होते हैं 20 max 30% वो मैं बनाता हूं, बाकी 70% एंसिलरी से आता है। वो एंसिलरी को आप सपोर्ट नहीं करोगे तो क्या बनाओगे आप? अब इलेक्ट्रिक कार बोलते हो, ठीक है, बैटरी चाहिए, दैट इज हाईटेक, बैटरी चाहिए आपको, इलेक्ट्रिक मोटर चाहिए, वेरी गुड। इलेक्ट्रिक मोटर के अंदर आपको मैग्नेट चाहिए, बनाते हो आप? इलेक्ट्रिक मैग्नेट चाहिए, आप बनाते हो? उसके लिए कॉइल्स चाहिए, रोटर्स चाहिए, बुशेस चाहिए, आपके बाकी सब के लिए आपको तो चाहिए ना, वो आपके गाड़ी व्हील्स हैं, टायर्स हैं, उसका हब है, उसके जो टायर रॉड एंड्स हैं, कई चीजें बनते हैं। दीज आर नॉट हाईटेक यार। तो वही कह रहा हूं, हाईटेक के अंदर लो टेक बहुत सामान होता है। देयर इज अ ह्यूज मार्केट, डोंट गेट ब्लाइंडेड बाई हाईटेक ओनली। ठीक है, आई थिंक वी हैव रीच द एंड सर। या वी हैव रीच द एंड। या सो वी आई थिंक वी हैड भाई पैनिक वहां हो रहा है, हमने यहां लाना है। आर वी गेटिंग गोइंग डाउन द, आर वी गोइंग द राइट पाथ टू टेक दैट अपॉर्चुनिटी एंड गेट देम? तो मैंने जो कोर्स करेक्शन मेरे तरफ से जो दिखा था वो मैंने बताया है कि भाई साहब ये जो तीन चीज बताए हैं, सुदृढ़, सक्षम, समृद्ध, और समृद्धि में लो टेक और मीडियम टेक को भी जोर देना है। एमएसएमईज नीड अ लॉट ऑफ हैंड होल्डिंग, योर स्टार्टअप्स नीड अ लॉट ऑफ हैंड होल्डिंग, प्लीज स्टार्ट डूइंग दैट। या आई थिंक दैट वाज अ वेरी क्लियर आइडिया वी गिवन टू यू कि वेयर इज चाइना गोइंग एंड व्हाई चाइना इज इन पैनिक। जो भी वो कर रहे हैं उसका लॉजिक हमें नजर नहीं आ रहा, उसका लॉजिक उल्टा नजर आ रहा। आप सब बोल रहे हैं स्टिमुलस स्टिमुलस स्टिमुलस, यू नो मोस्ट पीपल हु आर कमेंटेड ऑन द स्टिमुलस से द स्टिमुलस गोज टू द सप्लाई साइड व्हेन द स्टिमुलस शुड हैव बीन टू द हाउस होल्ड एंड द कंजम्पशन साइड। तो पैनिक है भाई, वो गलत बटन गलत दबा रहे हैं क्योंकि उनका देख सब कुछ, यू नो सोच विचार सब। So there's a major problem in China. I think we've had a terrific discussion on China and why it's in a panic, and you know we need to be cognizant of the fact that it's in a panic, and as it gets into more panic, it's more dangerous to us. It's not to make fun of it or gloat over it. There is a reason why we are looking at it, right? And China will remain our adversary for a long time to come. And it will be in decline for a long time to come. It's not, and China is a country which is not going to vanish away. Still 1 billion plus people. It's a lot of territory. It's still a power of its own kind. It still has manufacturing capability. We are still going to have economic connectivity with them. They're not going to run away anywhere. But at the same time, it still remains a threat to us. And it's our main threat. That is why we keep doing this critical examination, right? And you know, invite all of you over. I'd like to thank General Narayanan for his absolute in-depth analysis of China, and I'd also like to thank large participation. If those of you feel this video is good, please press the like button and subscribe to Gunnershot. And I'd also like to invite people to join us as members. I'm repeating again, please do watch the earlier video which I did on what's happening in the Middle East, and the other video which I did with Snehesh Alex Phillips on print. But both these videos, if you see together, you will get most of your answers which you would like to know about what's happening in the Middle East at this point of time. What will happen tomorrow is something different. We'll see how it pans out. Yeah. Last point, sir. A declining China presents both a threat and an opportunity. Opportunity, yes. The threat is in the military domain, security domain. Opportunity is in the geoeconomic domain. And the geoeconomic domain opportunities are enormous. And that is where in my way ahead, I had given you what we need to do. You get your house in order,
the geoeconomic gains that you will get will be phenomenal and hold you in good stead for decades to come. Yeah, I think with that, we'll close the show. Good evening and Jai Hind to all of you. And thanks, Rajiv. Thank you, sir. Jai Bharat.